हर चीज स्मार्ट हो रही है। फोन स्मार्ट, वॉच स्मार्ट, इवन टीवी स्मार्ट। और सोचो, अगर आपका फ्रिज भी स्पाई बन गया तो रात को 2 बजे आप आइसक्रीम खाने उठें और फ्रिज कैमरा सीक्रेटली आपकी वीडियो बना के हेल्थ कोच को भेज दे। फ्रिज अंदर से बोलने लगे, कितना कोल्ड ड्रिंक पी लोगे भाई। और सबसे बुरा, फ्रिज वाईफाई कनेक्ट करके फैमिली ग्रुप पे अपडेट भेज दे, बेटे ने चुपके से पिज्जा खाया है। अगर फ्रिज स्पाई बन जाए तो एक दिन आपको अंदर से आवाज आएगी, बॉस मैं सब रिकॉर्ड कर रहा हूँ, पर लाइट सिर्फ तब जलती है जब तुम दरवाजा खोलो।